Hello everybody, welcome to I Love Science. I'm very happy that all of you are joining today. At I Love Science, we keep doing science workshops in some schools, and we also give science kits to many schools. But these days, since everybody is locked down, we will do a session where everybody can join from home. So I see a lot of students and teachers should be joining. Request that in the comments you can give your name, which city you are from, which school, which class, whether you are a student or a teacher, so that we know that who all are joining. Right? Okay, so we can start now. What we will do today, we will take a topic which is we call Newton's toys. All of you have heard about Newton, the most famous scientist, and you must have heard the story that this scientist Newton was sitting under an apple tree and an apple fell on his head, and then he thought about it and then he discovered what we call gravity and a lot of rules around that. But in addition to gravity, the very significant contribution of Newton is Newton's laws of motion. There are three laws of motion, and though actual laws are in class 9th, but small children can also understand these laws in a very fun way. So what we plan to do today, explain you about some of those laws using some fun toys, all right? So let's see what will we do. Let me show you some one or two toys first, and then we will come to the details on how can you make it. And we will try to make it with simple material so that you should be able to make it at home, provided you have a few material that I will show you, all right? So what we have, we will make a balloon rocket, we will make a balloon car, and then you can actually do a race at home if you make two of them or whatever. Okay, we will also make a very nice colliding balls pendulum, so that you know, you understand that when these balls collide, then how does it affect on both of them. So something like this, all right? So I will tell you, and then we will do this with different balls. तो अब शुरू करते हैं एंड आई विल कीप स्विचिंग बिटवीन हिंदी एंड इंग्लिश फॉर ऑब्वियस रीजंस सो दैट मोर एंड मोर पीपल कैन अंडरस्टैंड. सो न्यूटन ने तीन लॉज बनाए फिजिक्स के मोशन के, एंड दीज थ्री लॉज आर यूज्ड फॉर एनी मूवमेंट. इन तीन नियमों से जितनी भी चीजें मूव करती हैं, या तो कोई मशीन है, कोई व्हीकल है, रॉकेट है, boat hai, when you move on the road, anything that moves follows these three rules. Okay, now the simplest to understand is third law of motion, which is the third rule. So we will start from the simple rule first. The third rule says that for every action there is a reaction. Sounds a little technical, lekin mushkil nahi hai. Isko hum aise samajh sakte hain, aap sab ne rocket dekhe honge, दिवाली वाले रॉकेट या स्पेस में जाने वाले रॉकेट, ये सारे न्यूटन के थर्ड लॉ पर चलते हैं. सो व्हाट हैपेंस इन अ रॉकेट, द फ्यूल बर्न्स, उसमें जो फ्यूल निकलता है, एंड इट कम्स आउट बिलो विद लॉट ऑफ फोर्स, काफी फोर्स के साथ में उसका फ्यूल का एग्जॉस्ट जो गैसेस जलती हैं वो नीचे निकलती हैं, और उसका रिएक्शन ऊपर होता है जिससे वो रॉकेट ऊपर जाता है, राइट? सो फॉर एग्जाम्पल, इफ वी टेक अ बलून एंड देन डू समथिंग, so let me do 2-3 fun activities with the balloon and then you will understand what I'm talking about. So right now, अगर मैं इस बलून को ऐसे ही छोड़ दूं तो पहले ये ऊपर जाएगा, क्योंकि इसकी हवा इधर से नीचे निकलेगी, उस हवा के फोर्स का जो रिएक्शन होगा वो अपोजिट डायरेक्शन में होगा और बलून ऊपर जाएगा. लेकिन बिकॉज इस बलून में प्रॉपर कंट्रोल नहीं है, इट कैन गो एनी डायरेक्शन, ये बिल्कुल टेढ़ा मेढ़ा इधर से उधर तक जाएगा, जैसे कि आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कहीं भी जा सकता है. ओके, नाउ इफ यू वांट टू कंट्रोल द रॉकेट, देन वी विल हैव टू पुट इट इन द राइट डायरेक्शन वेयर वी वांट इट टू गो. तो उसके लिए हम एक बहुत फन चीज बनाएंगे. हम एक सिंपल धागे में इसको, बलून को एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में चलाएंगे. तो आइए ये ट्राई करते हैं. एंड Kachit, hold this other end and then go to the other end. Okay, so we have a long thread. You can bring the camera here.
इस धागे में हमने क्या किया है, एक स्ट्रॉ अंदर डाल दिया, स्ट्रॉ का आधा पीस, राइट। अब इसको एक प्लेट रख के एंड लेट मी डू अ बलून। ऑलराइट, अभी हमें इसको बंद नहीं करना है एंड स्ट्रॉ कहाँ है हमारी, यस। सो नाउ हम इस बलून को स्ट्रॉ के ऊपर चिपकाएंगे सो दैट ये इसको जैसे पकड़ेंगे, एक और लगाएंगे, ऑलराइट। चल नाउ सी, नाउ दिस टाइम व्हेन वी लीव द बलून इट विल फॉलो द सेम न्यूटन्स लॉ, बट दिस टाइम इसकी डायरेक्शन को हम कंट्रोल कर रहे हैं कि ये केवल धागे के साथ साथ ही चल सकता है, इधर उधर नहीं जाएगा। एक टेप और चलते हैं, सो लेट्स सी हाउ लॉन्ग कैन दिस बलून गो, इसे देखते हैं। ओके, वाओ, इट मूव वेरी फास्ट, वेरी फास्ट। ओके, सो आप लोग ऐसा ही एक सिमिलर सेटअप बना सकते हैं धागे और बलून और स्ट्रॉ के साथ में, एंड यू कैन डू अ बलून रेस एट होम एंड देन सी किसका बलून ज्यादा दूर तक जाता है, राइट। सो ये हमारा बलून रॉकेट था, इसको हमने डायरेक्शन सेट करने के लिए केवल सीधे एक धागे की लाइन में चलाया। वी कैन डू वन मोर थिंग एंड दैट इज द मोस्ट इंटरेस्टिंग टॉय दैट यू विल मेक टुडे, विच इज दिस बलून कार। तो अभी मैं एक बार इस बलून कार को चला के दिखाता हूँ और उसके बाद में डिटेल में हम बताएंगे कि ये आपको बलून कार कैसे बनानी है, राइट। सो पहले हम देखते हैं चलती कैसे। तो अभी मैंने इसमें बलून को यहाँ पर लगाया हुआ है, चार व्हील्स हैं और सारा सिंपल सामान है जो घर पर अवेलेबल होना चाहिए, और कोई ऐसी चीज नहीं है जो आपको साइंस किट में चाहिए, राइट। तो अभी हम आपको डिटेल में बताएंगे, लेट्स सी। एक बार और चलाते हैं, एक बार और चलाते हैं। सो आपने देखा कि बलून कार काफी तेजी से भाग रही है। अब हम इस बलून कार को बनाने के लिए फटाफट कुछ काम करते हैं। तो बलून कार बनाने के लिए हम एक सिंपल कार्डबोर्ड का यूज कर रहे हैं। ये कार की बॉडी है, लगभग 3 इंच बाय 6 इंच का टुकड़ा है ये। यू कैन टेक एनी कार्डबोर्ड फ्रॉम अ शू बॉक्स और एनी अदर कार्डबोर्ड बॉक्स एंड कट अ स्मॉल पीस लाइक दिस एंड देन वी विल नीड व्हील्स। पहिए बनाने के लिए हम कार्डबोर्ड के ऊपर किसी ढक्कन से गोले बनाकर और उसको काट लेंगे। इसमें एक चीज ध्यान रखनी है कि आपको बहुत छोटा ढक्कन जैसे कोक की बॉटल का ढक्कन यूज नहीं करना है, बिकॉज फिर आप उसको ठीक गोल नहीं काट पाएंगे। तो थोड़ा बड़ा ढक्कन लेना है जिससे कि गोले थोड़े बड़े होंगे पहिए और आप उसको ठीक काट पाएंगे, क्योंकि अगर इसका गोला टेढ़ा मेढ़ा कटेगा तो कार बढ़िया नहीं चलेगी। धीरे धीरे काटना है और कैंची यूज करते समय बच्चे थोड़ा पेरेंट्स की अपनी हेल्प लें और सेफ्टी का ध्यान रखें कैंची के साथ में। तो आप देखिए ये गोला मैंने काट लिया है, अगर मैं इसको छोटे ढक्कन से बनाता तो ठीक गोला काटना मुश्किल होता है, ठीक है। ऐसे ही मैंने 3 गोले पहले से काट के रखे हैं जिससे हम कार जल्दी से बना सकें आपके शो में। अब हम इस पहियों को कार पर अटैच करते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसकी कार को एक्सल में अटैच करेंगे और मेरे पास ये डंडियां हैं, लकड़ी की डंडियां। अगर आपके पास ऐसी डंडियां हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो आप पेन की रिफिल भी यूज कर सकते हैं इस काम के लिए। तो अब इन गोले में हम लगभग सेंटर में ये ऐसे घुसा दिया हमने इसको और दूसरी तरफ ले आए हैं।
और इस डंडी को अगर ये थोड़ी लंबी है तो मैं इसको ऐसे काट लूंगा कि ये कार की चौड़ाई से थोड़ी सी ज्यादा हो, बहुत लंबी ना हो, तो मैं इसको यहाँ थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। ऐसे ही दूसरी डंडी को भी करूंगा बराबर लेंथ की। तो हमने कार के दोनों एक्सल बनाने के लिए उसमें एक एक व्हील अभी लगा लिया है। अभी एक्सल फिट कैसे होंगे उसके लिए हम इस स्ट्रॉ को छोटे पीसेस में काट रहे हैं जो कि इस कार की बॉडी की चौड़ाई के बराबर है। तो ये हमारे पास दो स्ट्रॉ हमने लिए हैं और इनको हम कार की बॉडी में टेप से चिपका देंगे जिससे कि हम इसमें अपने पहियों के एक्सल अंदर डाल पाए। ये कैमरा पास लो प्लीज। और ये देखिए तो ये हमारा एक्सल फिट करने के लिए दोनों स्ट्रॉ लग गए हैं। अब इसमें हम यहाँ से कार का पहिए का एक्सल डाल के और दूसरा पहिया भी लगा देंगे। ये ध्यान रहे क्योंकि इस गोले में सेंटर नहीं पता हमें, तो आपको ध्यान से अंदाज से लगाना होगा कि ये तीली लगभग सेंटर में जाए जिससे कि कार ठीक से मूव करे। अब इसमें कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है कि पहियों को इतना टाइट नहीं करना है कि ये इसकी बॉडी से टकराने लगे, वरना ये फ्रिक्शन की वजह से कार नहीं चल पाएगी। ऐसे ही हम दूसरा भी लगा लेते हैं। तो ये हमारी कार तैयार होगी। अब इसको आपको ये देखना है कि पहिए ठीक से घूम रहे हैं, इससे बॉडी से नहीं टकरा रहे, सो दैट देयर इज नो फ्रिक्शन एंड कार कैन मूव फ्रीली। इसमें आप एक काम और कर सकते हैं कि इसके जहाँ पर डंडी और पहिए के बीच में थोड़ा सा फेविकोल लगा दें, वरना ये पहिया बाद में ढीला होकर निकल जाएगा। तो अभी तो ये ठीक है, तो हम इसको ऐसे चला सकते हैं। अब हमें इस कार का इंजन बनाना है, जो कि इंजन है ये हमारा बलून। इस बलून को हम स्पेशल तरीके से फिट करेंगे जिससे कि ये इस कार को थोड़ी सी पावर दे सके। तो अब मैं इसके लिए एक स्ट्रॉ ले रहा हूँ, ये देखिए स्ट्रॉ का एक पीस जो बचा हुआ था मेरे पास में, और इसको बलून के अंदर लगाएंगे। लेकिन उसके लिए पहले हम इस बलून का माउथ को काट देंगे और इसको बलून के अंदर डाला। इसमें एक चीज और ध्यान रखनी है दैट द स्ट्रॉ शुड गो इनसाइड द बलून एटलीस्ट 1 inch, क्योंकि जब कार चलती है तो बलून टर्न करके स्ट्रॉ का मुंह बंद कर देता है। तो अगर ये बिल्कुल पास में होगा तो मुंह बंद हो जाएगा, कार अच्छे से नहीं चलेगी। हमने कार के अंदर करीब करीब इतना बलून अंदर डाल दिया और इसको टेप से सील कर देते हैं जिससे कि इसका बलून के अंदर की हवा केवल स्ट्रॉ में से निकले और कहीं से लीक ना करे। तो ये हमारा इंजन तैयार है। ठीक है, एक बारी देख लेते हैं कि ठीक से फूल रहा है। यस, दिस इज करेक्ट। ओके, अब इसको हम इस डायरेक्शन में यहां पर लगाएंगे। इसमें ये ऐसे ध्यान रखना है कि स्ट्रॉ का जो ये ओपन एंड है ये कार से थोड़ा दूर निकला हो जिससे आप इसमें बाद में ब्लो करके बलून को इन्फ्लेट कर सके। तो इसके ऊपर मैं फिर इसको टेप से सिक्योर कर देता हूं। तो ये हमारी कार तैयार हो गई है, बिल्कुल वैसी है जैसी मैंने आपको पहले दिखाई थी। ये मैंने अभी आपके सामने कार बनाई है और इसमें हमने स्ट्रॉ का मुंह बाहर निकाला है जिससे कि इसमें हम इसमें ब्लो करके इसको बलून फुला सकें। और जब स्ट्रॉ में से हवा बहुत प्रेशर के साथ में इस डायरेक्शन में निकलती है तो कार अपोजिट डायरेक्शन में चलती है, विच इज न्यूटन्स थर्ड लॉ। एवरी एक्शन विच इज द एक्शन इज द एयर कमिंग आउट, जो अंदर से हवा बहुत फोर्स के साथ में बाहर आ रही है उसका ऑपोजिट फोर्स कार के ऊपर लगता है और कार दूसरी डायरेक्शन में चलती है। अब इसको चला के देखते हैं कि ये ठीक बन गई है।
वेरी नाइस. सो यू सॉ कि कार हमारी बिल्कुल बढ़िया चल रही है, और ऐसी आप कार घर पे बना सकते हैं. बच्चे दो कार बनाएं और आपस में कंपटीशन करें और देखें. तो ये हमारा हुआ केवल एक लॉ अभी हमने एक्सप्लेन किया है, न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन, विच इज अबाउट एक्शन एंड रिएक्शन. बट द सेम टॉय कैन बी यूज्ड, इसी टॉय से आप न्यूटन के बाकी दोनों लॉज भी सीख सकते हैं. तो फर्स्ट लॉ कहता है दैट एनीथिंग विच इज इन मोशन स्टेज इन मोशन अनलेस अ फोर्स इज अप्लाइड ऑन इट, और या फिर अगर वो रुकी हुई है तो रुकी रहेगी, चलती है तो चलती रहेगी. आप देखेंगे कि जब इसको हमने रख दिया है तो जब तक बलून में से हवा नहीं निकलेगी अपने आप नहीं चल सकती, इट स्टेज इन द फिक्स पोजिशन, स्टेशनरी पोजिशन. लेकिन जब हमने इसको चलाया और बलून में हवा भर दी, तो जब बलून की हवा खत्म हो जाती है, कार पर फोर्स खत्म हो जाता है, तब भी थोड़ी देर तक कार चलती रहती है. ये भी न्यूटन का फर्स्ट लॉ है कि जब अगर वो चल रही है तो चलती ही रहेगी जब तक उसके ऊपर कोई दूसरा फोर्स ना लगे, वो किसी चीज से टकराए ना, या आप उसमें ब्रेक ना लगाएं और कुछ. तो ये फर्स्ट लॉ भी आप इसी कार से समझ सकते हैं. अब सेकेंड लॉ ऑफ न्यूटन इज अ लिटिल कॉम्प्लेक्स, बट मैं बहुत सिंपल टर्म्स में बताने की कोशिश करूंगा. वो कहता है कि हम जितना फोर्स लगाते हैं उसकी वजह से गाड़ी का एक्सेलरेशन, अगर बच्चों को समझ नहीं आता है तो अभी आप स्पीड मानिए उसको, कि जब जितना हम फोर्स लगाते हैं वो उसके एक्सेलरेशन किस पे डिपेंड करेगा, स्पीड किस पे डिपेंड करेगी, उसके फोर्स पे. तो जब इस पे हम फोर्स लगाते हैं उसमें कितनी स्पीड आई, ये डिपेंड करता है इसके वजन पे, इसके मास के ऊपर. तो ये आपको घर में करके देखना है अलग अलग चीजों से. आप इसके ऊपर कोई वजन रख दीजिए, ओके, और फिर इसको चला के देखिए कि यह अब ये स्लो चलेगी. अगर आपने इसका वजन कम कर दिया तो ये ज्यादा फास्ट चलेगी. ओके, तो ये सेकेंड लॉ ऑफ मोशन भी है. तो आप इस तरह से इस छोटे से टॉय से तीनों न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन सीख सकते हैं. ओके, अगर किसी के कोई क्वेश्चंस हैं तो वो कमेंट्स में टाइप कर सकते हैं एंड मैं कोशिश करूंगा कि उसका जवाब दे सकूं. एनी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अभी? अभी ओके, ऑलराइट. सो दिस वाज न्यूटन्स थर्ड लॉ, और हमने देखा कि उसके हिसाब से हमने एक बलून रॉकेट भी बनाया और हमने ये टॉय कार भी बनाई. अब एक और मजेदार खेल जो मैंने आपको बताया था, कोलाइडिंग बॉल्स, और इससे हम क्या कर सकते हैं. तो ये बहुत मजेदार खिलौना भी है, और इससे मैं भी आपको न्यूटन्स लॉज और थोड़े और लॉज ऑफ मोशन भी एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा. तो अब देखिए इसमें हमने क्या किया है, थोड़ा सा कैमरा पास ले आओ. हम इसमें दो क्रेजी बॉल यूज कर रहे हैं. ये सिंपल क्रेजी बॉल्स हैं जो बच्चों के पास घर पे होती हैं. ओके, अगर नहीं है तो आजकल खरीदने बाजार नहीं जा सकते क्योंकि लॉकडाउन है, लेकिन अगर आपके पास है तो आप बना सकते हैं इससे. तो अब इसमें हमने धागा बांधने के लिए एक पिन घुसा दिया है. तो क्या करते हैं, मैं आपको एक दूसरी बॉल में करके दिखाता हूँ कि हमने एक दूसरी क्रेजी बॉल ली है, उसमें ऐसी थंब पिन के द्वारा छेद कर दिया और निकाल के फिर उसमें उस छेद में पिन को घुसाकर और फिर पिन को मोड़ देंगे जिससे कि हम इसमें धागा बांध सकें. इस पर थोड़ा सा ग्लू भी लगा दें जिससे कि ये बाद दोबारा वापस ना निकल जाए, और फिर उसके बाद में ये बॉल ऐसे ही बन जाएगी जैसे मैंने ये बॉल्स बनाई हैं. तो मैंने दो क्रेजी बॉल ली हैं यहाँ पर, और तीसरी एक बॉल में यही काम किया है जो कि टीटी बॉल है. इन तीनों बॉल्स में मैंने इसी तरीके से पिन घुसा करके उसको लगा दिया है जिससे कि हम उसमें धागा बांध के उसका पेंडुलम बना सकें. ठीक है, अब देखिए इससे हम क्या लॉज सीख सकते हैं. अब न्यूटन के थर्ड लॉ ने हमें बताया कि एक्शन एंड रिएक्शन दोनों का फोर्स बराबर होता है. तो अब जब इन दोनों बॉल्स की टक्कर होती है, व्हेन देयर इज अ कोलिजन बिटवीन दीज टू बॉल्स, तो दोनों के ऊपर बराबर फोर्स एक इस डायरेक्शन में और एक इस डायरेक्शन में लगता है, और अगर दोनों का वजन बराबर है तो ये दोनों एक दूसरे बराबर बराबर दूरी पर दोनों तरफ जाएगी, जैसे मैंने आपको पहले दिखाया था. एक बार फिर दिखाता हूं मैं. तो ये मैंने लिया और अब मैं इसको करता हूं. इसको चलाने के लिए ये देखिए, इसको चलाने के लिए आपको थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी कि जैसे ही बॉल टकराती है, मैं अपने हाथ का मोशन ऐसे करता हूं कि हाथ को ऊपर खींच लिया, तो इसलिए ये मोशन चलता रहता है इसका जब तक उतर आएगा. अब क्योंकि ये दोनों क्रेजी बॉल लगभग बराबर वेट की हैं, तो ये बराबर दूरी पर जा रही है टक्कर खाने के बाद. ठीक है, तो इसमें देखिए एक्शन रिएक्शन दोनों तरफ हो रहा है. इसका एक्चुअल
कॉम्प्लिकेटेड एक्सप्लेनेशन क्लास नाइन्थ में आएगा या बाद में आएगा वो हम अभी बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन आप ये देखिए कि उस टक्कर से दोनों जा रही हैं और दोनों का वजन बराबर है तो एक ही स्पीड से जा रही हैं और इसीलिए एक ही दूरी तक जा रही हैं, ठीक है। अच्छा, अब इसको हम दूसरे तरीके से करेंगे जिससे कि आपको हम इसके वजन में फर्क भी समझा सके। तो अब ये मैंने एक क्रेजी बॉल ली है, तो क्रेजी बॉल रबर की है और हैवी है, और ये टीटी बॉल नेचुरली बहुत कम वेट की है, लाइट है। इसको मैं फिर ऐसे ही पकड़ूंगा और मुझे किस तरह से पकड़ना है कि दोनों बॉल का सेंटर बिल्कुल एक साथ होना चाहिए डिस्टेंस उसका, जिससे कि जब मैं उसको टकराऊंगा तो ठीक टकराए। ये आ गया, ठीक है। अब देखिए, अब जब मैं इनकी टक्कर करूंगा तो इसका जो एक्शन रिएक्शन होगा वो फोर्स तो दोनों तरफ बराबर जाएगा, लेकिन बिकॉज इसका रबर की बॉल का वजन ज्यादा है ये बहुत कम मूव करेगी और ये टीटी बॉल का वजन बहुत कम है तो ये ज्यादा दूर तक मूव करेगी। तो देखिए कितना मजेदार, ये देखिए आपको दिख रहा है कि, फिर से करता हूं मैं सामने, बिल्कुल उसको सेट करना है मुझे कि इन दोनों का सेंटर एकदम पास में हो जिससे हमेशा अपने बीच में टकराए, ठीक है। तो अब मैं इसको फिर से टकरा रहा हूं, ये देखिए। तो वेरी क्लियरली यू कैन सी कि टीटी बॉल का वजन कम है तो वो ज्यादा स्पीड से जा रही है इसलिए वो ज्यादा दूर तक जाती है। क्रेजी बॉल रबड़ की सॉलिड बॉल है, उसका वजन ज्यादा है तो इसलिए वो बहुत कम दूर तक जा रही है। बहुत मजेदार टॉय है और उसके साथ में ये हमें ये सारे न्यूटन्स लॉ समझने में भी मदद करता है, ठीक है। तो ये दो तीन टॉय हमने आज की क्लास में रखे थे जो कि वी कॉल इट न्यूटन्स टॉयज, एंड विद दीज टॉयज यू कैन अंडरस्टैंड दीज रूल्स। देर आर लॉट ऑफ अदर थिंग्स दैट यू कैन डू। सो मैं एक दो आपको चीजें और बताता हूँ जो कि आज के इसमें नहीं है लेकिन आप खुद बना सकते हैं घर पे। जैसे कि ये हमने जो बलून कार बनाई है, अगर इस बलून कार को आप गत्ते की जगह किसी रबर शीट का, छोटी शीट का बनाएंगे, फोम शीट का, और उसके बाद में इसकी स्ट्रॉ को नीचे कर दीजिए, ठीक है, और उसके बाद में आप इसको तैरा सकते हैं, तो क्या होगा कि ये स्ट्रॉ में से जो हवा निकलेगी वो पानी के अंदर जाएगी और ये चलते हुए पानी के टब में आपके बाथरूम में ये नाव बन सकती है। सेम प्रिंसिपल है लेकिन इट्स अ डिफरेंट टॉय, सो यू कैन मेक योर ओन वेरिएशंस। और ये ऐसा नहीं है कि न्यूटन्स टॉयज ये केवल तीन ही टॉय बन सकते हैं, देयर इज नो लिमिट ऑफ इमेजिनेशन, आप अपने इमेजिनेशन से बहुत अलग अलग चीजें बना सकते हैं। तो अब मैं आप बच्चे जितने भी देख रहे हैं, तो अभी कितने लोग हैं हमारे वीडियो पे, लगभग 170, वेरी गुड, आई एम वेरी हैप्पी कि इतने 170 लोग अभी अलग अलग स्कूलों से देख रहे हैं। तो अगेन आई वुड रिक्वेस्ट कि आप लोग अपना नाम, स्कूल, सिटी, कौन से क्लास के हैं, अगर स्टूडेंट हैं या टीचर हैं, आप लोग अपना नाम इसमें यहाँ पर डालें और जिससे हमें पता लगेगा कौन लोग आ रहे हैं। और इस इन चीज़ों से जब आप अपने घर पे ऐसे ही टॉयज बनाएंगे तो उनके फोटो या वीडियो आप हमें भेज सकते हैं हमारे ईमेल पर, या इसी वीडियो के नीचे आप कमेंट्स में पोस्ट कर सकते हैं, सो दैट एवरीबडी विल नो दैट व्हाट काइंड ऑफ टॉयज यू आर डूइंग, राइट, एंड देन यू कैन चेंज मोर थिंग्स दैट यू वांट। सो दिस इज अबाउट टुडेज क्लास, इफ देर आर एनी क्वेश्चंस then I can take it. So what is the question? How does a frictional force stop a car? Yes. So ये car जब चल रही थी हमने देखा, तो जब balloon का force लग रहा था तो हवा इस direction में force से निकल रही थी और car के ऊपर opposite direction में इधर लग रहा था तो ये इस direction में चल रही थी, लेकिन ये जो नीचे इसका axle घूम रहा है ये इसके साथ में हल्का सा फ्रिक्शन है, तो जो फ्रिक्शन की वजह से, फ्रिक्शन ट्राइज टू स्टॉप एनी मोशन, अगर हम कोई भी चीज चला रहे हैं तो फ्रिक्शन की वजह से हमें चलाने में फोर्स लगाना पड़ता है, अदरवाइज वो एग्जिस्टिंग फोर्स की के ऊपर ज्यादा देर तक नहीं चल सकती। तो कोई भी चीज अगर चलती है तो थोड़ी देर बाद फ्रिक्शन से रुक जाती है, तो इसी वजह से ये फोर्स बलून का पावर खत्म होने के बाद भी थोड़ी देर तक चलती रहती है, लेकिन फ्रिक्शन की वजह से धीरे धीरे करके रुक जाती है फिर बाद।
ओके तो ये आज के टॉयज हैं। मैंने आपको बताया कि ये सब चीजें आप घर पर बनाइए और अपने टीचर्स के साथ में डिस्कस करिए, पेरेंट्स के साथ में डिस्कस करिए और समझिए। एंड इफ यू लर्न न्यूटन्स लॉज फ्रॉम दिस टॉय कार, जब आप क्लास नाइन्थ में जाके एक्चुअल न्यूटन्स ऑफ लॉज डिटेल में पढ़ेंगे, आपको न्यूटन से कभी डर नहीं लगेगा, बहुत मजा आएगा, ठीक है। और ये शो हम रोज एक वीक तक करेंगे, वी विल टेक डिफरेंट टॉपिक्स। कल हमारा टॉपिक होने वाला है केमिस्ट्री इन द किचन। वी विल हैव फ्यू मोर टॉपिक्स फॉर एवरी डे, लाइक यू नो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, फन हाउस ऑफ मिरर्स, मेकिंग लॉट ऑफ बबल्स विद सर्फेस टेंशन एंड मेनी अदर टॉयज विद सर्फेस टेंशन एंड मेनी मोर। सो प्लीज डू जॉइन अस एवरी डे। अभी और कोई क्वेश्चन हैं तो हम आंसर कर सकते हैं, अदरवाइज आई थिंक आई हैव एक्सप्लेन्ड मोस्टली विच आई वॉन्टेड टू एक्सप्लेन। एक सेकेंड, ठीक है। सो आई थिंक इफ देर आर नो मोर क्वेश्चंस, थैंक यू एवरीबडी। प्लीज जॉइन अस टुमारो एट 12:30 सेम टाइम। टेल योर फ्रेंड्स, टेल योर अदर फ्रेंड्स इन अदर सिटीज और अदर फ्रेंड्स इन स्कूल, दे शुड ऑल्सो जॉइन टुमारो एंड वी विल हैव अ वेरी इंटरेस्टिंग सेशन टुमारो एंड देन गोइंग ऑन फॉर नेक्स्ट वन मोर वीक। थैंक यू, बाय बाय।